नमस्ते। ये वीडियो में पेश है ब्लू स्टार का ब्लू स्टार वाटर डिस्पेंसर, हॉट, नॉर्मल एंड कोल्ड वाटर डिस्पेंसर। इस प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग ये वीडियो में करूंगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका मेज़रमेंट भी आप लोगों को दे दूंगा। यहाँ पर इसका सारी डिटेल भी दिया हुआ है कि इसमें इसका मॉडल नंबर है BWD3। इसे जूम कर BWD3FMRH है। इसका नेट वेट है 17.5 kg। इसका ग्रॉस वेट है 19.5 kg। इसका डायमेंशन है 36.2 इंटू 39.5 इंटू 10.10 cm सेंटीमीटर। इसे मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को इंच में कन्वर्ट करके भी दूंगा। इसका नाम आप लोग देख रहे हो कि एक वाटर डिस्पेंसर है और इससे गर्म पानी और सामान्य पानी और आपका ठंडा पानी भी इससे उपलब्ध होगा। इसका MRP भारत में 10,800 रुपया है। मेरे ख्याल से आपको 9,800 या 9,500 रुपया में आपको मार्केट में मिल जाएगा। इस साइड भी आप लोग देखिए, बहुत ही अहम जानकारी इसमें दिया गया है। जरा आप नीचे गौर कीजिए। डू नॉट स्टैंड दिस प्रोडक्ट मोर देन 45 डिग्री सेंटीग्रेड। डायमेंशन को आप लोग ध्यान में रखिएगा। 36.2 इंटू 39.5 इंटू 10.10 cm। और इस तरफ भी वही है। अब इसे अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। अभी इसे अनबॉक्सिंग कर रही है। ऐसा घुमा लीजिए, आपके लिए सुविधा होगा। हाँ हाँ, ऐसे आप उसे कटिए। कांची साइड में रख दीजिए। हाँ, अब आपको परेशानी होगी। अच्छा, उसके ऊपर उसके अंदर से क्या मिला पहले आप दिखाइए उसे। इसके अंदर से मिला यूज़र मैनुअल। ऊपर में यूज़र मैनुअल रखा हुआ है। आप उसे कांची से ज़रा काटिए। ये यूज़र मैनुअल है ब्लू स्टार का और इसे मैं स्कैन करके मेरा वीडियो में दे दूंगा। बहुत सारे लोग आप लोग कहते हो कि उसे ज़रा ज़्यादा समय देने के लिए, हाँ, ये मैनुअल मैं थोड़ा वक्त में ज़्यादा आप लोगों को ये वीडियो में दिखाऊंगा। आप लोग इसे पढ़ पाओगे। और अब मैं मेन यूनिट को मैं बाहर कर रहा हूँ। उसे काटना होगा सावधानी से, स्क्रैचेस ना हो। वो नहीं, इससे काट दो। हाँ हाँ, आपकी ऊपर से पूरा निकल जाएगी। 5 एम्पेयर है। देखिए, इसमें जो अहम बात है कि एक
इससे आप 5 एम्पेयर में चला सकते हो जी। इसमें जो अहम बात है, इसे आप 5 एम्पेयर में चला सकते हो, यानी मतलब सामान्य घर में जो मतलब होता है कि 5 एम्पेयर में आप इसे चला सकते हो। इसके अलावा आप इससे हॉट वाटर आप प्राप्त कर सकते हो, नॉर्मल वाटर आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हो और कोल्ड वाटर यहाँ से प्राप्त कर सकते हो। हर आवर में, हर घंटे में 3 लीटर तक आपका गर्म पानी ये सप्लाई कर सकता है और 3 लीटर ठंडा पानी सप्लाई कर सकता है। और नॉर्मल वाटर का कोई लिमिट नहीं, मतलब यहाँ पर 20 लीटर जल लग जाएगी और वहाँ से आप आपका इच्छा अनुसार, आपका ज़रूरत के अनुसार आप पानी वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हो। लेकिन हर घंटे में इसका कैपेसिटी है सिर्फ 3 लीटर गर्म पानी और 3 लीटर ठंडा पानी। हाँ, একটুখানি তোর দিকে কর, তুই খুব সামনে চলে আসছিস। হ্যাঁ, ये है हॉट वाला स्विच रेड, ये गर्म पानी प्राप्त करने के लिए और ये ठंडा पानी प्राप्त करने के लिए। आप दोनों एक साथ भी ऑन कर सकते हो या आपका ज़रूरत के अनुसार भी आप कर सकते हो। यहाँ का ये टेबल दिया हुआ है, इसे भी जूम करके ये वीडियो में आप लोग देख पाओगे। बस इसके साथ ही आपका यहाँ पर एक कूलिंग कैबिनेट भी दिया हुआ है।